तो सबसे पहले हम काम करते हैं, सबसे पहले हम यूट्यूब खोलते हैं और यूट्यूब पे लिखते हैं न्यू साउंड इफेक्ट्स। उसके बाद हम किसी भी साउंड इफेक्ट पर क्लिक करते हैं, जैसे मैंने इस पर किया। उसके बाद हम शेयर का ऑप्शन दबाते हैं। उसके बाद हम ये लिंक कॉपी करते हैं। लिंक कॉपी करने के बाद हम अब सीधा जाएंगे फ़ोन के ब्राउज़र पर, और ब्राउज़र ओपन करने के बाद हम टाइप करेंगे ऑनलाइन MP3 कन्वर्टर। उसके बाद आपके पास ऐसा इंटरफेस खुल के आएगा, जो पहला है उस टैब को दबाइए। उसके बाद जो आपने लिंक कॉपी किया था उस लिंक को यहाँ पे पेस्ट कर दीजिए और उसके बाद उसे MP3 पे सेव करते हैं। नाउ योर वीडियो इज़ रेडी टू डाउनलोड। अब फिर से यहाँ से डाउनलोड कीजिए, ओके दबाइए। आपकी वीडियो डाउनलोड होनी शुरू हो चुकी है। थैंक यू गाइस वीडियो देखने के लिए। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलें।